घुस कल रसोइया में आइलन हम कचरत रहली पान। अरे ऐस मन कर बेलनवा खींच मारी, अरे इनके लड़कैया के बान। आज मेरी एनर्जी बढ़ाने के लिए कुकिंग करते वक्त मेरे साथ हैं। हेलो हेलो कुणाल जी, आई एम मालिनी एंड आई एम सो ऑनर एंड प्रिविलेज टू मीट यू। एंड आज तो शायद खाना भी साथ बनाने का इरादा है, सो आई एम रियली थैंक्स टू एनडीटीवी गुड टाइम्स एंड थैंक्स टू यू। दिस किचन इज ब्लेस्ड, फाइनली वी हैव गॉट अ ब्यूटीफुल आर्टिस्ट इन द किचन। सो मच, आई थिंक इसमें बहुत एनर्जी जाती है जो आप करते हैं, और मुझे लगता है हम लोग भी, हम चाहे गा लें चाहे कुछ कर लें, बाद में असली तो बात वही है कि खटना यही पड़ता है, चाहे गा लें, क्योंकि मुझे लगता है ना वही सब वो दिल का रास्ता रसोई से ही होकर के। आई थिंक वी हैव गॉट सम ग्रेट एनर्जी इन द किचन टुडे। मालिनी जी, आज हम बनाएंगे गोलगप्पा शॉट, भुना मशरूम, पिट्ठी पराठा, देन लास्ट बट नॉट लीस्ट इज अ खीर which will be peach and apricot. All right, so what we do is, we begin with bhuna mushroom first. All right, so we'll use these three mushrooms. We've got button mushrooms. Yes. We've got black fungus and we've got white fungus. This is also mushroom. Yes, it's beautiful. Ye dried form mein aata usually, and you put it in water, it blooms like a flower. This looks like a hydrangea flower. So this is the most delicate mushroom. So we add this towards the last. Okay. So what we'll do is, we'll just take off the stalks. Yes. So I've got this cold water. Mm-hmm. Just gonna dip the mushrooms. Okay. So we can add all of them. पानी में डिप करने से इसके अंदर जो मिट्टी होती है इट ऑल सेटल्स डाउन, सो वी लीव इट फॉर अ व्हाइल। देन वी हैव गॉट दिस ब्लैक फंगस, अगर कोई एक्सेप्शनली बहुत लार्ज है लाइक दिस, जस्ट कट इट इनटू इक्वल साइज, बाइट साइज। सो वी हैव चॉप्ड द ब्लैक फंगस, वी विल जस्ट एड इट बैक। नाउ वी हैव गॉट शिटाके, व्हाट वी गोना डू इज वी गोना बॉइल इट इन अ सॉस पैन। ओके, आई एम एडिंग सम वाटर, we'll just keep it for boiling. So you boil for about 10-15 minutes, till the time the mushroom is really tender. In the meantime, we cut a very small onion, just finely chopped. हमारे यहाँ उत्तर प्रदेश में कहावत है कि सब्जी जो लड़की जितना सुघड़ता से काटे वो पता चले उतनी ही सुघड़ है लड़की, घर में ट्रेनिंग उतनी अच्छी हुई है। ये चॉपिंग इज एन आर्ट। या नाउ द गार्लिक, we've got the garlic ready, some green chili. So green chili ko sirf main slit karke rakh raha hu. We can add a bit of tomato. Okay. All right, some ginger, good quantity actually, so bada wala lenge. Stack them together. All right, so we'll add some oil. You can add mix of oil and butter as well. I'm adding some shahi jeera, some onions. At the same time, I'm adding the garlic and green chili, almost all together. Okay. Shahi jeera is smelling so Wonderful, no? We drop the butter at this stage so that the butter doesn't brown. We'll just take it to a nice, light brown stage. When did you realize that, you know, you want to sing and you want to be a singer? You were always like from the childhood that you want to be what you are today. I think destiny chooses you. I think more than me, my parents realized that I was always singing, dancing. They initiated training and I was lucky that I got grooming under most illustrious gurus. My initial basic training is from classical music. But there came a time when I realized that bahut untapped potential hai, itna zyada underrated music hai, UP ka folk. And somebody needs to do it. और एक वक्त फिर वो भी आ गया कि हमें लगा कि देन व्हाई नॉट मी, और मैं गाने लगी और उसके बाद हाथों हाथ लोगों ने लिया। ओके, मूविंग अहेड, सो अनियंस ब्राउन हो गए, आई एम एडिंग द मशरूम, और मशरूम डालने के बाद हमेशा तेज फ्लेम पर आपको पकाना होता है, क्योंकि कम आंच पे करेंगे तो ये बहुत ज्यादा पानी छोड़ेगा। नाउ इन द मीन टाइम हमारे शिटाके तैयार है,
I'll just use my tongs. Just gonna slice it. All of this shiitake now goes inside. All right, इसके अंदर अब हम डालेंगे मसाले. So, थोड़ी सी हल्दी, लाल मिर्च, धनिया पाउडर, पानी सूखेगा, मसाला पकेगा and we'll toss. All right, so now देखेंगे तो पानी सूख गया, ऑयल आ गया. Now's the time. Turn them, twist them. And make sure के मसाला अच्छी तरीके से भुने. बहुत अच्छा कलर भी आ गया. या अभी तक हमने इसमें नमक भी नहीं डाला. अब इसमें हम नमक डालेंगे. मसाले पक गए हैं. इसके अंदर अब हम डालेंगे चॉप टमाटर, थोड़े से. टमाटर को पूरा नहीं पकाना. नाउ हमारे पास ये जो शिटाके का बचा हुआ पानी था, थोड़ा सा ये डालेंगे इन द सेंटर. विल अलाउ इट टू बॉइल. अब हमारे पास कैशोनट पेस्ट है वहाँ पे. जी जी. सो एक टी स्पून कैशोनट पेस्ट और इसको यहीं पर थोड़ा सा डाइल्यूट कर लेंगे. नाउ इज द टाइम वी विल ऐड सम ब्लैक फंगस. नाउ वी विल यूज दिस फ्लावर, व्हिच इज गोना टेयर इट इनटू हाफ. ब्लैक और वाइट फंगस को ज्यादा पकाना नहीं. ये इसी की हीट में पक जाएगा और नमक भी अब्सॉर्ब कर लेगा एंड दैट इज इट. ऑलराइट, सो दैट प्लैटर. ओके, दैट्स अबाउट इट. वी जस्ट प्लेस दिस ऑन द डाइनिंग टेबल. यस प्लीज. अप नेक्स्ट इज द पिट्ठी पराठा. पिट्ठी पराठा बनाने के लिए सबसे पहले हम आटा गूंदेंगे. नमक और पानी जाएगा इसमें. मुझे एक बात याद आ रही है. खाने के जितने भी इंग्रेडिएंट्स हैं उनसे हमारे फोक सॉन्ग्स खूब इंस्पायर हुए. Okay. जैसे चलत मुसाफिर मोहलियुरे, इट्स एक्चुअली अ बिरहा. ओके, तो एक उसमें शुरू में गाते हैं एंड आई विल एक्सप्लेन, इट्स वेरी इंटरेस्टिंग. मन मोरा अदहन तन मोर चाउर, नयन जैसे मुंगवा की दाल, अरे अपने बलम के जो ना जीवं त्यों. अरे बिनु लकड़ी बिनु आग, यानी अपने पति के लिए मैं खाना बनाऊं तो मुझे लकड़ी की और आग की जरूरत ही नहीं. मन मेरा विरह में ऐसा जल रहा है कि मेरा तन ही चावल बन गया है और मेरी आंखें मूंग की दाल है. सो दिस इज अ मेटाफर, यू नो, यूज्ड. दिस पोएट्री ऑल अराउंड एंड इंस्पिरेशन इज मूंग की दाल. मूंग की दाल, यस. दिस इज स्पेशल नाउ. ऑलराइट, सो अब इसके अंदर हम थोड़ा सा घी डालेंगे. ऑलराइट, थोड़ा सा काउंटर हम डस्ट कर लेंगे. गॉट दिस डो. दिस थिंग नाउ नीड्स रेस्ट. ऑलराइट, इसके ऊपर हल्का सा घी का हाथ या तेल का हाथ, सो दैट के ऊपर वो स्किन फॉर्म ना हो. वील गिव इट अ रेस्ट. इन द मीन टाइम वील बॉइल सम वाटर. ऑलराइट, अब थोड़ी सी अदरक चॉप करेंगे. सो आई एम टेकिंग सम हरी मिर्च. पिट्ठी के लिए बहुत जरूरी है सौंफ, जीरा, थोड़ा काली मिर्च, फिर धनिया. इसको हल्का कूट लेंगे. ये हम करें करिए दरदराई. ऑलराइट, सो ये मसाला तैयार है. इसको हम निकाल लेंगे यहाँ पे. सबसे पहले हमें पिट्ठी यानी कि ये जो भीगी हुई मूंग दाल है, ये हमने रात को भिगोई थी. इस भीगी हुई मूंग दाल को
एक क्विक बॉइल देकर इसको निकाल लेंगे. ठीक है. ऑलराइट, सो हमारे पास ये उबला हुआ पानी है गर्मा गर्म. इसके अंदर हम ये पिट्ठी डालेंगे और इसी दौरान इसके अंदर हम थोड़ा नमक और थोड़ी सी हल्दी डालेंगे. एक क्विक बॉइल या ब्लांच करने से क्या होता है, एक जो पिट्ठी की जो हल्की सी दाल वाली स्मेल भी होती है वो निकल जाती है. यू कैन होल्ड दिस. सिर्फ यहाँ से एक बॉइल आया. ये बॉइल आया ही है, दैट मीन स्विच इट ऑफ. क्लीन, इसे हम निकाल लेंगे एक प्लेट पर. अब उसी पैन में हम डालेंगे थोड़ा सा ऑयल. इसमें हम थोड़ा सा छोंकेंगे हींग. अब इसमें ये कुटा हुआ मसाला डालेंगे. इसके अंदर डालेंगे थोड़ी हरी मिर्च, थोड़ा अदरक, हल्का सा सौते, एंड देन वी गोना ऐड मूंग दाल. This is now ready. Yes. We'll add some Ashok garam masala. Ashok garam masala is not a spice in itself, but a spice blend used throughout India and the rest of Indian subcontinent. The spice blend usually contains black pepper, cinnamon, green and black cardamom, whole dhania and jeera. अब इस पिट्ठी को हम ठंडा करेंगे और इसको ठंडा होने में 10 से 12 मिनट लगेंगे. So you guys go take a break while I listen to her melodious voice once again and come right back to my yellow table.